कभी तुम्हारे साथ ऐसा हुआ हो कि तुम घर से बाहर निकलने वाले हो और तुम्हारे मुंह से छींक आ जाए और फिर तुम्हारी मम्मी देख लें और फिर तुम्हारी मम्मी बोलेंगी लल्ला अब ना जाइयो कहीं पे, अब ये अशुभ हो गया, अब ये बैड लक हो गया, अब तुम घर से ना जा सकते भैया थोड़ी देर के लिए। हुआ होगा तुम्हारे साथ भी, लेकिन एक्चुअली में ये ऐसा कुछ रियल में होता नहीं है। इसके पीछे एक नेचुरल प्रोसेस होता है बॉडी का, वो मैं आपको समझाता हूँ। होता क्या है कि जैसे हमारी नोज़ में कोई डस्ट पार्टिकल या फिर जम्स जाते हैं तो हमारी बॉडी की जो नोज़ है वो नेचुरली छींक से उस पार्टिकल को, जम्स को बाहर निकालने की ट्राई करती है, तो जिसकी वजह से हमको छींक आ जाती है। लोगों को लगता है कि ये बैड लक है, तो ऐसा कुछ बैड लक का कोई सीन नहीं है भाई, ठीक है। अगर और आज भी इंडिया में काफ़ी रूरल एरियाज में इस चीज़ को फॉलो किया जाता है, माना जाता है, लोग मानते हैं, छींक को बड़े अशुभ के तौर पे लेते हैं। अब हो सकता है मेरी इस बात को सुन के कुछ लोग ऑफेंड हो जाएं, गालियाँ भी लिखें, कोई ना भाई, गालियाँ दे लो लेकिन अपना दिमाग लगाओ थोड़ा सा, ताकि आप थोड़ा समझ सको।